guys, welcome to my channel. So guys, my first vlog is coming. So आप इसके लिए वेट कर रहे थे या नहीं, मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना. तो चलिए मेरा फार्म व्लॉग शुरू करते हैं. So अगर आपको ये अच्छा लगा तो लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना. तो चलिए और देखते हैं. अगर आप रैबिट लवर हो तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना. और मुझे प्लीज़ कमेंट करना कि आपको रैबिट्स कैसे लगते हैं. चलिए सब ये देख सकते हो मेरे पीछे क्या है. रैबिट्स का बड़ा सा झुंड. ये देखो एक क्यूट सा रैबिट. वो अंदर ना अरे बताती हूँ आपको. तो गाइस ये मेरे पापा है. आप देख सकते हो कि कितने सुंदर सुंदर है. और ये थोड़े से नॉटी भी है. चलो थोड़ा बचा लेना यार भैया, बच्चों के लिए. यू कैन लुक. इधर डालो भैया, इधर इधर. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसे प्लीज़ बहुत सारे लाइक करना और इसे 50,000 लाइक तक तो पहुँचा ही देना. चलो आगे देखते हैं. से हाय. तो आप देख सकते हैं मेरे पीछे प्लांट है. अगर आपको प्लांट्स अच्छे लगते हैं तो इस वीडियो को और लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो गाइस. यार आप करते ही नहीं हो. मैं कितना वेट करती हूँ आपके लिए और इतनी मेहनत करती हूँ. आज मैंने व्लॉग बनाया आपके लिए. सो चलिए और देखते हैं कुछ. हाय, से हाय. नो, he's angry. He's love. तो आप देख सकते हो मेरे पापा के हैंड में क्या है. नहीं पता. टर्टल. नहीं दिख रहा है. नहीं दिख रहा. कोई बात नहीं. ओ जंप कर दिया. चला इधर आ जा. ओके. वीडियो पसंद आ रहा है ना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को. ये फिर यहाँ पर आ गया. से हाय. गुड. ये बॉय है या गर्ल है. हाँ इट्स काऊ. पीछे इट्स काऊ. यू कैन सी. अच्छे से इधर से देखो. इधर इधर से पीछे से बैक साइड से ऐसे. यू लाइक. चलो अब यहाँ देखते हैं. इट्स अ बफेलो. ऐसे ऐसे दिखाओ ऐसे. ये करते. अरे इतने डरती क्यों हो तुम. डरो डरो मत. कुत्ते से नहीं डरोगी ना. चला. चलो मुझे डर लग गया था थोड़ा. मुझे बार बार चाटता रहता है. ठीक है. See. Hi. Say hi. It's so cute. Okay. डाल दे तो. सबसे नॉटी यही है. सबसे ज़्यादा नॉटी डॉग. ओ
और वो सेल्फी। सो देखा गाइस, अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लग रहा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को बहुत सारा शेयर करना अगर आपको ये डॉग्स एनिमल्स अच्छे लगते हैं तो। सो यू कैन लुक गाइस, ही इज़ वेरी क्यूट। ये बहुत सीधा है, कुछ नहीं करेगा और ये डॉग इस काटते नहीं हैं, बहुत प्यारे हैं। वैसे हाँ, थोड़े से नॉटी तो है, बहुत नॉटी है सही में गाइस। और यहाँ का व्यू भी बहुत अच्छा है गाइस, इसे आप देख सकते हो पर स्काई व्यू अच्छा है। और यहाँ पर पैरोट्स भी बहुत ज़्यादा आते हैं। हाँ तो गाइज़, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।